अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक है। यहाँ पे आज मैं पास्ता बना रही हूँ। पास्ता के लिए मुझे 2 पैकेट जो है वो पास्ता के मैंने लिए हैं। यहाँ पे जो है मैंने 2 प्याज काट लिए हैं और लहसुन अदरक ले लिया है। साथ ही मैंने कैप्सिकम 3 कलर की ले ली है, इसको काट लिया है। और यहाँ पे जो है मैंने टमाटो सॉस ली है। ये वेजिटेबल है इसके अंदर। आज मेरे बच्चों का दिल कर रहा था कि पास्ता खाने का, तो मैंने इसलिए सोचा कि मैं पास्ता बना लेती हूँ। वीकेंड है तो बच्चों को भी ट्रीट मिलनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने देसी घी में ऑयल लिया। ऑयल के अंदर मैंने जो प्याज काटी थी वो प्याज डाली है। इसको थोड़ा सा ब्राउन होने देना है। जब ये प्याज थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तो इसके अंदर लहसुन अदरक की जो मैंने 2 यहाँ पे टिक्कियाँ मिलती हैं बनी हुई जो है ना, तो फ्रोज़न, तो वो मैंने ले ली थी। 2 टिक्कियाँ मैंने डाल दी हैं। तो इसको अच्छी तरह से जो है पकाना है। जब ये मेल्ट हो जाए, यहाँ पे मैंने जो है वो पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था पास्ते के लिए। मैंने इसके अंदर नमक डाला है थोड़ा सा, और जो अभी इसके अंदर मैं पास्ता ऐड करूँगी। मैंने पास्ते के 2 पैकेट लिए हैं, इसको भी मैंने इसके अंदर डाल दिया। और ये भी तब तक पकाएंगे जब तक ये गल ना जाए। इधर जो मेरी प्याज और लहसुन अदरक जो डाले थे वो ब्राउन हो गए, अच्छे से पक गए। इसके अंदर मैंने जो चिकन की छोटी छोटी स्लाइस करके रखी थी वो डाल दी है। मैंने यहाँ चिकन जो है वो ब्रेस्ट का लिया है। ब्रेस्ट का चिकन पास्ते के अंदर बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत मज़े का पास्ता बनता है। तो आप जब भी पास्ता बनाओ उसके अंदर ब्रेस्ट का जो है वो चिकन है वो यूज़ करो। तो इसको तब तक पकाना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। ऑयल और प्याज लहसुन अदरक के अंदर यहाँ पे हमारा जो चिकन है ये भी अच्छे तरीके से ऑयल के अंदर भुन गया है। अभी इसके अंदर जो है अभी मैं जो है टमाटर ग्राइंड हुए हुए हैं वो डाल दूँगी। इसको अच्छी तरह से पका लूँगी थोड़ी देर जो है। इसके अंदर मैंने जो है स्पाइस जो है वो मैंने कुछ घर के भी ऐड किए हैं, जैसे ये लाल मिर्च है, हल्दी है, थोड़ी नमक है, काली मिर्च और ये कुटी हुई मिर्च है। इसको मैंने ऐड कर लिया है। और अब इसको अच्छी तरह से भून लगे। घर के मसाले जो हैं वो मैं डालती हूँ। यहाँ पे मैंने चिकन को पका लिया है थोड़ा सा, क्योंकि कैप्सिकम जो है वो बहुत जल्दी गल जाती है, इसलिए मैं अभी इस टाइप की कैप्सिकम डाल रही हूँ चिकन थोड़ी पकने के बाद। तो इसको थोड़ी देर के लिए मैं अभी पकाने के लिए रख दूँगी। कैप्सिकम डालने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए रख देंगे। कैप्सिकम मैंने 3 कलर के लिए, ये बहुत पास्ता कलरफुल लगता है। तो इसको हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे जब तक ये थोड़ी सी सॉफ्ट ना हो जाए। इधर मैंने हमारा जो पास्ता है वो भी गल गया है। तो हमारा जो चिकन जो है वो प्यूरी जो बना रही हूँ पास्ते के लिए वो भी रेडी हो रही है। यहाँ पे मैं जो है थोड़ी सी केचप ऐड की है, तो इसका भी एक अलग से टेस्ट आता है। तो इसको मैंने डाली है अंदर, इसको भी थोड़ी देर के लिए पकाऊंगी। यहाँ अभी जो चिकन जो है वो रेडी है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इसके अंदर अब जो है पास्ता सॉस। जो वेजिटेबल है इसके अंदर जो वेजिटेबल्स भी हैं, तो ये अभी मैं डाल दूँगी। पास्ता सॉस डालने के बाद जो है वो 5 मिनट के लिए इसको थोड़ी देर के लिए पकाऊंगी। इसको पकने के लिए रखना है ताकि सॉस भी अच्छी तरीके से पक जाए। अभी मैंने इस स्टेज पे जो है वो थोड़ी सी मेथी डाली है। मेथी क्योंकि मेरी बहुत फेवरेट है, मैं मेथी ज़रूर डालती हूँ। 3-4 मिनट पकाने के बाद जो है अभी मैं इसके अंदर पास्ता ऐड करूँगी। ये हमने जो पास्ता बॉईल किया था वो इसके अंदर सारा डाल देना है। पास्ता डालने के बाद जो है इसको अच्छे तरीके से जो है मिक्स कर लेना है ताकि पास्ता जो है
सॉस जो है वो पास्ते के अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और इसको 2-3 मिनट के लिए पका लेना है ताकि ये जो सॉस है वो अच्छे तरीके से, जो इसके अंदर थोड़ा पानी होता है वो पानी खुश्क हो जाए और सॉस जो है वो पास्ते के साथ अच्छे तरीके से जो है ना वो लगे। वो 2-3 मिनट के लिए पका लें अच्छी तरीके से, तो पानी खुश्क हो जाएगा और हमारा पास्ता जो है अभी देखें रेडी हो गया। मैंने इसको 2-3 मिनट पकाया। मेरी ये रेसिपी जो है वो आप ज़रूर जो है फॉलो कीजिएगा, बहुत ही मज़े की बनती है। यहाँ पे मैंने इसके ऊपर थोड़ी सी चीज़ भी डाल दी है, चीज़ का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। चीज़ डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। कुछ चीज़ जो है वो आप पास्ता बनने के बाद ऊपर भी डाल के खा सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ी सी अंदर डाल देती हूँ ताकि बहुत ही अच्छा और मज़ेदार पास्ता बन जाए। चीज़ डालने के बाद बहुत मज़े का बनता है, मेरे बच्चों को बहुत पसंद है। हाँ जी, हमारा पास्ता रेडी हो गया है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा यह रेसिपी। इसको मैं अभी डिश आउट करने लगी हूँ। आप ये खाएंगे, यकीन करेंगे ये बहुत ही, मेरी रेसिपी जो है वो बहुत मज़ेदार है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है ये कमेंट्स और एक लाइक करके ज़रूर बताइएगा। आपका बहुत बहुत थैंक यू, आप मुझे सपोर्ट करते हैं। थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज़।